नमस्कार दोस्तों, हमारे पास एक टावर होम थिएटर आया हुआ है और बनने के लिए आया हुआ है। इसमें सरसराहट की आवाज़ आ रही है और कोई साउंड नहीं आ रहा है। अभी मैं आपको चालू करके दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं और इस प्रकार का साउंड आ रहा है इसमें, है ना। तो इसको देखते हैं बनाने के लिए। तो उस कंडीशन में सबसे पहले आपको ये जो ब्लूटूथ वाला किट होता है, ये वाला, यहाँ से कनेक्शन अलग करके देखना पड़ेगा ऑडियो का, कहीं ये प्रॉब्लम किट की तो नहीं है। तो हमने ये जो ऑडियो के लिए 3 वायर आए हुए थे, ये वायर और ये ऑडियो के लिए 2 वायर और गए थे। ये दोनों वायर का कनेक्शन निकाल के देखा है, लेकिन उससे आवाज़ में कोई फ़र्क नहीं पड़ा, आवाज़ आ ही रहा है ना। सबसे पहले हमको इसको देखना है, उसके बाद वॉल्यूम चेक करना है। वॉल्यूम में कभी कभी कार्बन आ जाता है, तो वॉल्यूम में आपको हल्का हल्का ऑयल डालना है। ऑयल डाल के हमने इसमें भी ऑयल डाला है, देख सकते हैं, आपको ऑयल दिख रहा होगा। इसमें भी ऑयल डाला है, इसमें भी डाला है, इसमें भी डाला है। और वॉल्यूम को फिर से गोल गोल घुमा के फ्री करके देखा है, तो प्रॉब्लम वॉल्यूम कभी नहीं निकला है। ठीक है, अभी हम पीछे इसकी एक आध ऐसी बदल के देखेंगे, क्या उससे प्रॉब्लम हटता है या नहीं हटता, हम आपको बताते हैं। पीछे हमने खोला है तो बोर्ड थोड़ा सा गंदा सा लग रहा है, यहाँ पे देखिए गंदा है। और सबसे पहले तो ये जो गंदगी है इसको हमको साफ़ करना है। ठीक है, क्लीन रहना चाहिए बोर्ड एकदम। तो साफ़ करने के लिए हम थिनर यूज करेंगे। थिनर अच्छी क्वालिटी का यूज करना, नहीं तो वो फिर सफ़ेद सफ़ेद कार्बन की तरह दिखने लगता है। मार्केट से अच्छी क्वालिटी का ब्रांडेड वाला थिनर आपको लेना है। और आप थिनर नहीं है तो पेट्रोल का भी यूज़ कर सकते हैं, और वो भी अच्छा काम करता है। ठीक है दोस्तों, अकेला होने के कारण और समय की कमी होने के कारण डिटेल में नहीं बताया। हमने ये तीनों आईसी बदल दी है और हमारा साउंड ओके हो गया, देख सकते हैं यहाँ पे। इसको हम अभी क्लीनिंग करेंगे और बढ़िया से इसको क्लीन करेंगे और इसको फिट कर देंगे। 1 2 3 ये 3 आईसी दोस्तों, ये 3 आईसी हमने बदल दी है और हमारा होम थिएटर बन गया है। मैं आपको चालू करके दिखाता हूँ। देख सकते हैं तीनों साउंड आते हैं और हमने इसको सफलतापूर्वक बना दिया है। धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगली बार ऐसा कुछ फॉल्ट आता है तो डिटेल में वीडियो बनाने का प्रयास करूंगा मैं। और इस बारे में आपके कुछ सवाल हो, जैसे आईसी को हमको कैसे निकालना है या उस रिलेटेड या कैसे लगाना है, और कुछ आपके सवाल हो तो हमें कमेंट करिए। धन्यवाद।